था स्कूल जाता था, एक दिन एग्जाम आ गया। पेपर खत्म करके पल की झपकाया, दूसरा एग्जाम आ गया। बड़ा प्रेशर ऐसा मेरे भोले मन पे, दिमाग काम करना किया बंद। जो गलती से छोटा इम्पोर्टेंट टॉपिक्स एग्जाम में बजाए वो ही बैंड। जहरीले क्वेश्चन से मेरे ही टीचर्स ने मुझको चखाया।